discuss polysynthesis neon, right? That is center we have nucleus. Okay, first shell of the neon. Quickly we revise this Pauli's principle. This is first shell, and this is second shell. So neon, there are two shells. First shell contain two electrons, right? And second shell contain 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 electrons. Neon has atomic number 10. Contain total 10 electrons. So let us number the electrons. Electron number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So there are 10 electrons in neon. So class, we have to see the all four quantum numbers. So we know four quantum numbers. Principal quantum number, asymmetrical quantum number, magnetic quantum number, and spin quantum number, right? Principal quantum number L, we find the formula for finding L is 0 to, boliye kisi ko yaad hai, 0 to plus, aaj koi baat nahi kar raha, what happened, 0 to n minus 1. Mera awaaz aa raha hai pehli baat? Yes, no? Yes sir. So, asymmetrical quantum number we find using formula 0 to n minus 1, right? Magnetic quantum number we find using formula minus L to plus L, including 0, barara? And so on. So, class, neon has neon atom of neon contain 10 electrons, so we write electron number. Principal quantum number n, azimuthal L, magnetic M, and spin S. तो हर एक इलेक्ट्रॉन के लिए हम लोग एक सेट लिखने वाले हैं चारों क्वांटम नंबर का. प्रिंसिपल, एसिमिथल, मैग्नेटिक एंड स्पिन. तो प्लस इलेक्ट्रॉन नंबर 1 एंड 2 के लिए n कितना होगा, क्विकली बोलो n कितना होगा फॉर इलेक्ट्रॉन नंबर 1 एंड 2. व्हाट इज वैल्यू ऑफ n? आज बच्चे है ही नहीं क्लास में. 6. What happened? ये कौन सा क्लास चल रहा है अपना? हेलो सर, ये जो ऑनलाइन आते हैं ना बच्चे, सिर्फ वो ही है, ऑफलाइन बच्चों का नहीं है. ऑफलाइन बच्चों का नहीं है, जो ऑफलाइन नहीं आ रहे उनके लिए है ये बस. ओके, उनके लिए है क्या? एक मिनट. तो ऑफलाइन में बच्चे आने लगे क्या? क्लासेस ऑफलाइन बच्चे आने शुरू हो गए? हाँ सर. ओके ठीक है. तो देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Okay, so we have 10 electrons. So electron number 1 is present in the first shell, right? 2 is also present in the first shell. They are only first shell, na? Barana? 1 and 2. Okay, the electron number 3 is like a 10, though all are present in second shell. Okay, now when n ka value 1 hota hai, तो क्या होता है 0 टू n माइनस 1, राइट? मतलब 0 टू 1 माइनस 1 कितना होगा? 0. तो इलेक्ट्रॉन का 0 होता है. तो व्हेन n इज 1, l इज 0. व्हेन n इज 1, l इज 0. तो l इक्वल टू 0 इंडिकेट्स इलेक्ट्रॉन्स आर प्रेजेंट इन द s सबशेल. And S subshell has maximum capacity of 2 electrons. So you can see the electron number 1 and electron number 2 both are present in the S subshell. How are present the electrons? Don't know be S subshell. Okay. So both electrons are present in the S subshell. So electron number 1 and electron number 2 both are present in S subshell.
जब एल का वैल्यू जीरो होता है, एम का वैल्यू क्या फाइंड करते हैं, कैसे फाइंड करता हूं, एम इज इक्वल टू माइनस एल टू प्लस एल इंक्लूडिंग जीरो, तो इफ आई पुट वैल्यू ऑफ एल इक्वल टू जीरो तो आई गेट वैल्यू ऑफ एम आल्सो जीरो। तो जब एल का वैल्यू जीरो होता है तो एम का वैल्यू भी क्या होता है, जीरो होता है, मतलब ये भी जीरो ये भी जीरो, राइट। तो इलेक्ट्रॉन का प्रेजेंस रहता है एस ऑर्बिटल। तो आउट ऑफ टू इलेक्ट्रॉन इफ वन इज स्पिनिंग क्लॉकवाइज अदर इज स्पिनिंग एंटी क्लॉकवाइज प्लस हाफ एंड माइनस हाफ। सो इलेक्ट्रॉन नंबर वन एंड टू बोथ आर प्रेजेंट इन फर्स्ट शेल, बोथ आर प्रेजेंट इन एस सब शेल, बोथ आर प्रेजेंट इन एस सब शेल, ओके, बोथ आर प्रेजेंट इन एस ऑर्बिटल, ओके। इलेक्ट्रॉन नंबर टू की बात करें तो जब एन का वैल्यू टू होता है तो एल का वैल्यू होता है जीरो टू टू माइनस वन, मतलब जीरो टू वन, राइट। तो वन वैल्यू ऑफ एन एल विल बी वन एंड वन वैल्यू ऑफ एल विल बी जीरो, एल का वैल्यू मिलेगा जीरो टू वन, मतलब एल वैल्यू ऑफ विल बी जीरो एंड वन एल वैल्यू विल बी वन। जीरो बोला तो एस सबशेल, वन बोला तो P subshell. When I say L equal to zero, I'm talking about S subshell. When I say P, P subshell. Plus S subshell has capacity of two electrons. So for two electrons, we write L equal to zero. And P shell has subshell capacity of six electrons. So for six electrons, write L is equal to one. मतलब क्या? Second shell में जो आठ electrons में से दो present है S subshell में, तो दोनों के लिए L zero आएगा. और छह present है P subshell में, तो छह electron के लिए P, L का value one आएगा, right? Okay, when value of L is zero, value of S is also zero. When L is zero, S is also zero. So here pe zero aega, aur yahan pe zero aega. But when value of L is one, value of M are possible minus one, zero and plus one. So do bar minus one, do bar zero, or do bar plus one, right? माइनस वन जीरो प्लस वन है प्लस वन। तो क्लास यहाँ पे जो सेकेंड शेल के इलेक्ट्रॉन है उसमें दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है एस सब शेल में, तो सिंस आर इन एस सब शेल दे आर प्रेजेंट, दे हैव ओनली वन ऑर्बिटल एस सब शेल, ओनली वन ऑर्बिटल मतलब दे आर प्रेजेंट इन एस ऑर्बिटल, one electron spin clockwise, other electron spin anti clockwise. Similarly, with बचे हुए छह इलेक्ट्रॉन सेकेंड शेल के, the remaining six electrons are present in p subshell. Okay, तो उसमें से दो present है एक ऑर्बिटल में, दो प्रेजेंट है पीजेड ऑर्बिटल में और दो प्रेजेंट है पी ऑर्बिटल, पी एक्स पी वाई पीजेड ऑर्बिटल में। सो वन इलेक्ट्रॉन स्पिनिंग क्लॉकवाइज, अदर स्पिनिंग एंटी क्लॉकवाइज, मतलब दिस वन स्पिनिंग क्लॉकवाइज, अदर स्पिनिंग एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज। सप्लाई इफ यू सी ऑल दिस थिंग्स, इफ यू सी ऑल टेन इलेक्ट्रॉन आर द क्वांटम नंबर्स, तो आप देख सकते हो कि कोई भी दो इलेक्ट्रॉन का चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकता, एन एल एम और एस, कोई भी दो इलेक्ट्रॉन का सेम नहीं हो सकता सिंगल एटम में। तो वी टॉक अबाउट नियॉन, तो नियॉन में किसी भी इलेक्ट्रॉन का एन एल एम और एस ये चारों के चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकते। तो क्लास दैट प्रिंसिपल इज कॉल्ड एज अ पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। That principle is called the Pauli's exclusion principle. The principle says no two electrons
in an atom, मतलब किसी भी एटम के कोई भी दो इलेक्ट्रॉन का कैन हैव सेम स्टेट ऑफ ऑल फोर क्वांटम नंबर. ओके, याद रखो, no two electrons in an atom can have same set of all four quantum number. एक एटम में किसी भी दो इलेक्ट्रॉन का चारों क्वांटम नंबर सेम नहीं हो सकता. क्लास एक बार आपस बोला, आपका आवाज आ रहा है मेरी? सेम सेट ऑफ ऑल फोर क्वांटम नंबर, नो टू इलेक्ट्रॉन्स इन एन एटम कैन हैव सेम सेट ऑफ ऑल फोर क्वांटम नंबर्स. एवरीवन? यस सर. ओके, इसका एक मतलब और भी निकलता है. तो क्लास देखो, इफ यू सी इलेक्ट्रॉन नंबर 1 एंड 2, इफ यू सी इलेक्ट्रॉन नंबर 1 एंड 2, तो n, l और n, m सेम है. इफ यू सी इलेक्ट्रॉन नंबर 3 एंड 4, तो उसमें n, l और m सेम है. इफ यू सी इलेक्ट्रॉन नंबर 5 एंड 6, उसमें n, l और m सेम है. इफ यू सी इलेक्ट्रॉन नंबर 7 एंड 8, उसमें n, l और m सेम है. प्लस मतलब क्या हो रहा है, तीन क्वांटम नंबर सेम हो सकते हैं, राइट? बहुत सारे इलेक्ट्रॉन आपको मिलते मिलेंगे जहां पे तीनों क्वांटम नंबर सेम है. यहां पे भी देखो, n, n और m सेम है. तो इसका मतलब क्या निकलता है, तो ये प्रिंसिपल हम ऐसे भी लिख सकते हैं, और कैन राइट दिस प्रिंसिपल लाइक दिस, इफ टू इलेक्ट्रॉन्स in an atom, अगर एक एटम के किसी भी दो इलेक्ट्रॉन के have first three मतलब n, l और s, n, l और m, first three quantum numbers सेम, तो पहली क्वांटम सेम है, मतलब इट मीन्स दे आर प्रेजेंट इन सेम ऑर्बिटल. ठीक है, उसका मतलब क्या हुआ, सेम ऑर्बिटल प्रेजेंट, दे आर प्रेजेंट इन सेम ऑर्बिटल एंड विथ अपोजिट spin. अब देखो, चेक करो, इलेक्ट्रॉन 1 एंड 2 बोथ आर प्रेजेंट इन s ऑर्बिटल, एक का स्पिन क्लॉकवाइज, एक का एंटी क्लॉकवाइज. इलेक्ट्रॉन 3 एंड 4 बोथ आर प्रेजेंट इन s ऑर्बिटल, एक का स्पिन क्लॉकवाइज, एक का स्पिन एंटी क्लॉकवाइज. इलेक्ट्रॉन 5 एंड 6 बोथ आर प्रेजेंट इन px ऑर्बिटल, एक क्लॉकवाइज, एक एंटी क्लॉकवाइज. इफ यू से इलेक्ट्रॉन 7 एंड 8 बोथ आर प्रेजेंट इन सेम ऑर्बिटल, pz ऑर्बिटल, वन क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज. इफ यू सी this one, electron number 9 and 10 both are present in py orbital, one spinning clockwise, one anti clockwise. So, iska matlab kya, agar kisi bhi atom mein do electron ka pehla teen quantum number same hai, n, l aur m, agar n, l aur m ye teen quantum number agar electron ke same hai, n, l aur m, matlab these electrons are present in the same orbital aur unka spin opposite hoga, ek clockwise spin karega to dusra kaise spin karega, anti clockwise spin karega. Okay, so this is called as the Pauli's exclusion principle. ek baar dekh lo acche se, we discussed last lecture, ye aaj humne revise kar liya. Okay, any question, kisi ko puchna hai question? dekho ka bahut kam bacche lecture mein fir bhi. Yes, ye samjha nahi samjha? Okay, no one replies. Samjha sir. Okay, नेक्स्ट प्रिंसिपल हमें देखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है. चलो, दैट इज अफबाउ प्रिंसिपल. अफबाउ प्रिंसिपल, अफबाउ प्रिंसिपल
अबाव इज अ जर्मन वर्ड, अबाव मतलब बिल्डिंग अप। तो जब कोई भी आइटम हम लोग कंस्ट्रक्ट करते हैं, मतलब समझो हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, देन हाउ इलेक्ट्रॉन्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड, तो फॉर दैट वी हैव अबाव प्रिंसिपल। तो उसके लिए हमें एक चीज सीखना है, इलेक्ट्रॉन विद या फिर इलेक्ट्रॉन नहीं, वेट सॉरी, अबाव प्रिंसिपल हम देखेंगे लोग, ऑर्बिटल विद लोअर वैल्यू ऑफ, देखो इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज के लिए भी, ऑर्बिटल विद लोअर वैल्यू ऑफ, ऑर्बिटल विद लोअर वैल्यू ऑफ एन प्लस एल इज ऑर्बिटल ऑफ लोअर एनर्जी। प्लस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखो मैं इसको हेल्प करता हूँ आपको कैसे समझाने के लिए, ऑर्बिटल विद लोअर वैल्यू ऑफ एन प्लस एल इज ऑर्बिटल ऑफ लोअर एनर्जी। एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग, मेरे पास 3D ऑर्बिटल है और मेरे पास 4s ऑर्बिटल है, तो दोनों में एनर्जी किसका कम है देखते हैं। तो एल इक्वल टू जीरो, क्या कौन सा सबशेल, एस सबशेल, एल इक्वल टू वन पी सबशेल, एल इक्वल टू टू डी सबशेल, राइट, एल इक्वल टू थ्री एफ सबशेल। तो क्लास यहाँ पे 3D, तो यहाँ पे एन का वैल्यू 3 है बिकॉज थर्ड शेल है, और एल का वैल्यू कितना है डी बोला, तो एल का वैल्यू 2 है, तो 3 प्लस 2 कितना होता है बच्चे लोग, 3 प्लस 2 होता है 5। तो यहाँ पे एन प्लस एल कितना आपका 5 है, ओके। और क्लास यहाँ पे एन का वैल्यू है, यहाँ पे फोर्थ शेल है, तो इसलिए एन का वैल्यू 4 है, बिकॉज यू कैन सी यहाँ पे फोर्थ शेल है इसलिए एन का वैल्यू 4 है, और यहाँ पे एल का वैल्यू अगर एस है तो एल का वैल्यू कितना आता है, फॉर एस एल का वैल्यू कितना आता है 0 होता है, चेक करो, और एस सबसे वैल्यू ऑफ एल इज 0, तो 4 प्लस 0 कितना होगा 4। तो क्लास यहाँ पे आपको एन प्लस एल आ गया 5, और यहाँ पे एन प्लस एल आ गया यहाँ पे 4, तो क्लास विच इज ऑर्बिटल ऑफ लोअर एनर्जी 3D या 4S, इसका एनर्जी कम है 3D का है 4S का, क्विकली विच ऑर्बिटल लोअर एनर्जी 3D या 4S, you need to answer, I'm waiting for your answer, but bade bacche kam ho, which orbital has lower energy 3d or 4s, dekho kya likha apne heading, orbital with lower value of n plus l 4s of lower energy, to aapka answer hoga 4s ka energy kam hoga, barabar hai bachcho log, to 3d ka energy se zyada hai, so yeah, important, very good। Kya bhi dusra rule kya bolta hai, in case agar tie hota hai, दोनों में टाई होता है तो क्या करते हैं, तो हम लोग देखते हैं दूसरा रूल, इफ टू ऑर्बिटल्स हैव सेम वैल्यू ऑफ एन प्लस एल, अगर टाई होता है तो then orbital of lower value of n is orbital of lower energy, अगर n plus l के वैल्यू में टाई हो गया तो जिसका n छोटा उसका एनर्जी कम। क्लास लेट अस सी 3D, हाँ बोलो सर, मुझे ना एक एमसीक्यू में डाउट है, कुछ कह दूँ मैं, ये सब खत्म करने का पूछे, मैं आपको टाइम देता हूँ थोड़ा पूछने के लिए, ठीक है, थ्री एंड 4p, डोंट वरी आई विल सॉल्व योर ऑल एमसीक्यूज, 3D एंड 4p, हमारे दो ऑर्बिटल 3D है और 4p है, तो क्या यहाँ पर n प्लस n कितना आएगा, यहाँ पर n कितना आएगा बोलो, 3D का n कितना आएगा, व्हाट इज वैल्यू ऑफ n फॉर 3D, कौन सा शेल है, थर्ड है ना, तो 3, और एल कैली कितना होगा, डी बोला तो एल कैली कितना होता है चेक करो, डी बोला तो एल कैली होता है 2, बराबर है, सी ओ डी बोला तो एल कैली कितना होता है 2, तो यहाँ पे एन प्लस कितना हो गया
फाइव फाइव हो गया। यहाँ पे एन कितना है क्विकली बोलो, यहाँ पे एन कितना है क्विकली, मैं वेट कर रहा हूँ आंसर के लिए। एन का वैल्यू कितना है, वन कितना है बोलो यहाँ पे एन का वैल्यू, आपको दिख रहा है ना शेल कौन सा है, यहाँ पे फोर्थ शेल दिख रहा है ना आपको, फोर्थ शेल है ना, नहीं तो एन का वैल्यू फोर होगा ना, और पी बोला तो एल का वैल्यू कितना होगा, पी बोला तो एल का वैल्यू कितना होता है वन, तो फोर परसेंट कितना होता है, तो दोनों का एन प्लस एल सेम है राइट, दोनों का भी एल प्लस एल सेम है बराबर। तो उस केस में भी मुझे बताओ रूल क्या होता है, इफ टू ऑर्बिटल्स हैव सेम वैल्यू ऑफ एन प्लस एल देन ऑर्बिटल विद लोअर वैल्यू ऑफ एन इज ऑर्बिटल ऑफ लोअर एनर्जी। बस मुझे बताओ इसमें कौन सा ऑर्बिटल का एनर्जी कम है, थ्री डी का है फोर पी का, किसका एनर्जी कम है, 3D का है 4P का, इसका n3 है इसका n4 है, क्विकली व्हिच ऑर्बिटल हैज लोअर एनर्जी 3D या 4P। मैं बहुत सिंपल क्वेश्चन है, पढ़ के भी आंसर बता सकते हो, रीड द रूल, अगर दो ऑर्बिटल का n प्लस l सेम आता है उस केस में जिसका n कम होता है उसका एनर्जी कम होता है, तो प्लस 3 और 4 में व्हिच नंबर इज स्मॉलर, 3 तो 3D का एनर्जी क्या होगा 4P से कम होगा, आर यू क्लियर। तो प्लस रूल बोलता है तो व्हेन यू फिल इलेक्ट्रॉन्स इन एटम, जब हम इलेक्ट्रॉन बोलते हैं अबव, अभी हम लोग लिखते हैं अबव प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल लिखते हैं हम लोग पहले, अबव प्रिंसिपल क्या बोलता है देन आई एक्सप्लेन यू, तो लेट अस सी अबव प्रिंसिपल स्टेटमेंट लिखते हैं हम लोग, इन मल्टी इलेक्ट्रॉन आइटम्स, क्या बोले मल्टी इलेक्ट्रॉन मतलब जिसमें एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन राइट, इन मल्टी इलेक्ट्रॉन आइटम जिसमें एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, इन मल्टी इलेक्ट्रॉन आइटम इन ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट मतलब इलेक्ट्रॉन किधर भी जम नहीं किया, इन ग्राउंड स्टेट मतलब इलेक्ट्रॉन नॉट जंपिंग फ्रॉम एनी लेवल टू अदर लेयर, ऑर्बिटल्स आर फिल्ड, आई एक्सप्लेन दिस एवरीथिंग इन डिटेल, ऑर्बिटल्स आर फिल्ड विद इलेक्ट्रॉन्स with electrons in order of increasing energy, तो मैं आपको सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं, अगर आपको इलेक्ट्रॉन भरना है 3D में या 4P में, तो आप पहले इलेक्ट्रॉन कहां पे भरोगे, 3D में या 4P में, इन ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग एनर्जी, तो आपको असेंडिंग ऑर्डर में जाना है, इन ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग एनर्जी, 3D का एनर्जी कम है 4P के ज्यादा, तो इलेक्ट्रॉन पहले किसमें भरेगा 3D में और बाद में 4P में राइट। प्लस अगर आप यहाँ पे देखते हो 3D एंड 4S में, तो प्लस यहाँ पे इसका एनर्जी कम है 4S का कम है और 3D का ज्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन पहले कहाँ पे भरेगा, पहले 4S में भरेगा और बाद में 3D में भरेगा, तो प्लस आपको जब इलेक्ट्रॉन भरना है किसमें आइटम में, मल्टी इलेक्ट्रॉन आइटम में, तो आपको कैसे भरना है, इन ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग एनर्जी, तो प्लस the increasing order is given in the increasing order is given by the increasing order of electron is given by तो सबसे कम एनर्जी वाला ऑर्बिटल 1s है, उससे ज्यादा वाला 2s है, उसके बाद 2p, बाद में 3s, बाद में 3p, बाद में 4s, बाद में 3d,
बाद में फोर बी, बाद में फाइव एस और बाद में 4D. तो गाइस इतना और आपको पार्ट होना चाहिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट. तो लो आपको इलेक्ट्रॉन जब भरोगे तो आपको सबसे पहले इलेक्ट्रॉन भरना है 1s में, उसके बाद 2s में, उसके बाद 2p में, उसके बाद 3s में, उसके बाद 3p में, एंड सो ऑन. तो गाइस आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में जाना है, 1s के बाद 2s, 2s के बाद 2p, 2 के बाद 3s, 3s का 3p, 4s एंड 3 ऑन एंड सो ऑन. ठीक है क्लास, मैं आपको इसके लिए एक शॉर्टकट बता दूं कैसे करते हैं, एक छोटा ट्रिक है. तो हम लिखते पहले यहाँ पे 1s, ठीक है, बाद में नीचे लिखते हैं 2s एंड 2p, बाद में 3s, 3p एंड 3d, बाद में 4s, 4p, 4d, 4a, बाद में 4s, 4p, 4d एंड 4a. वैसे लिखेंगे तो बाद में हम देखेंगे एनर्जी ऑर्डर. तो 1s के बाद 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d, 4p. क्लच चेक करो, बराबर जा रहा है एंड सो ऑन. तो क्लास लोएस्ट एनर्जी ऑर्डर कौन सा है, 1s. चेक करो, दिख रहा है 1s, 1s, 1s. उससे ज्यादा वाला 2s, देखो 2s, उससे ज्यादा वाला 2p, ठीक है 2p, बाद में 3s, देखो 3s, आफ्टर 3s कम्स 3p, ठीक है, आवे 3p, बाद में 4s, 4s, 3d, 3d, 4p, 4p, राइट पर ना. फोर एस, फाइव एस, फोर बी के बाद फाइव एस, फाइव राइट, बाद में फोर डी, फोर डी एंड सो ऑन. मतलब इस तरीके से हम उसको याद भी कर सकते हैं इजीली. कैसे लिखा हुआ देखो इजीली, एक बार वापस दिखा तो आपको कैसे लिखा मैंने. तो 1s लिखा, बाद में 2s एंड 2p, बाद में 3s, 3p, 3d, बाद में 4s, 4b, 4d, 4f, और बाद में 5s, 5p, 5d एंड 5. फिर हम लोग जाएंगे 1s से 2s, 2s से 2s, 2s से 3s, 3s से 2p, 2p से 4s, 4s से 3p, 2p, 3s, 3p, 4s, like this will go. ठीक है, like that. This is the order of increasing energies. So
इससे हमें क्या पता चलता है, तो वी राइट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन विद द हेल्प ऑफ दिस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। देखो एस सबसे लेस कैपेसिटी ऑफ मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन, पी एस कैपेसिटी ऑफ 6 इलेक्ट्रॉन, डी एस कैपेसिटी ऑफ 10 इलेक्ट्रॉन, एफ एस कैपेसिटी ऑफ 14। याद रखो ये अबव प्रिंसिपल तुम लोग यूज करेंगे, एस सबसे लेस कैपेसिटी ऑफ 2 इलेक्ट्रॉन, पी एस कैपेसिटी ऑफ 6, डी एस 10, एफ एस 14। राइट सबसे में मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं, पी सबसे में मैक्सिमम 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, डी सबसे में मैक्सिमम 10 होते हैं, एफ सबसे में मैक्सिमम 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इस हिसाब से जाएंगे तो आपका ऑर्डर है लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल 1s है, लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल 1s है आपका। आपको इतना तो बाहर होना ही चाहिए, यू मस्ट बाहर दिस मच। ठीक है, ओके। तो सबसे कम एनर्जी ऑर्बिटल कौन सा है, 1s, उसके बाद 2s, उसके बाद 2p, बाद में 2p के बाद क्या था बच्चे लोग, 1s 2s 1s 2s 2p, 2p के बाद क्या था है 3s, 3s के बाद क्या आता है 3p, 3p के बाद क्या आता है 4s, 4s के बाद आता है 3d, बाद में 4p, बाद में 5s, बाद में 4d एंड सो ऑन। तो क्लास हम लिखते हैं इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन, सबसे पहले हाइड्रोजन, क्लास हाइड्रोजन एटॉमिक नंबर 1, उसके पास एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। तो क्लास तो सबसे इलेक्ट्रॉन कहाँ पे एंट्री करता है, लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल में। तो क्लास यहाँ पे लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल 1s है, तो 1s में इलेक्ट्रॉन जाएगा। क्लास व्हाट इज कैपेसिटी ऑफ s, 2 इलेक्ट्रॉन, पर आपका इलेक्ट्रॉन कितना है इन s, यू कैन पुट मैक्सिमम 2, पर उससे कम भी रख सकते हैं। अब क्या हाइड्रोजन में एक ही इलेक्ट्रॉन, तो हम लोग इसमें एक इलेक्ट्रॉन भरेंगे सिर्फ 1। तो क्लास दिस इज कॉन्फ़िगरेशन हाइड्रोजन, ओके। प्लस हीलियम एटॉमिक नंबर इज 2, तो सबसे इलेक्ट्रॉन भरेंगे 1s में लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल में, तो 1s में भरेंगे हम लोग। तो व्हाट इज कैपेसिटी ऑफ सब शेल, 2 इलेक्ट्रॉन, तो 2, इससे ज्यादा नहीं भर सकते हम लोग, तो हीलियम कॉन्फ़िगरेशन इज 2। क्लास देखते हैं लिथियम एटॉमिक नंबर 3, थ्री इलेक्ट्रॉन भरना था। क्लास सबसे इलेक्ट्रॉन भरे 1s में, हम लोग 1s में लिख नहीं सकते, अलाउड नहीं, बिकॉज s का कैपेसिटी 2 इलेक्ट्रॉन का है। तो हम लोग क्या करेंगे, s में सिर्फ 2 इलेक्ट्रॉन भरेंगे, तभी s पूरा हो गया, अभी आगे बढ़ेंगे। तो क्लास अभी 2s को यूज करेंगे, इसमें एक इलेक्ट्रॉन भरेंगे, राइट। तो 1s टू 2s1, टोटल 3 इलेक्ट्रॉन भर के लिथियम में। बेरिलियम एटॉमिक नंबर 4 है, क्लास कोई बताएगा बेरिलियम की क्या लिखूं मैं, क्विकली कोई बता पाएगा बेरिलियम? हां, 1s टू 2s2। वेरी गुड, 1s2 2s2, बिकॉज टोटल इलेक्ट्रॉन था 4, तो 1s में 2 इलेक्ट्रॉन भर गए, उसका कैपेसिटी खत्म हो गया। फिर आगे बढ़ेंगे 2s में 2 इलेक्ट्रॉन, राइट, 1s2 2s2, गुड, ओके। बोरॉन एटॉमिक नंबर 5, एनीबॉडी? 1s2 2s3। नहीं, प्लस 2s3 क्यों नहीं बच्चे लोग, 3 लिखेंगे, कैपेसिटी ऑफ s इज ओनली 2 इलेक्ट्रॉन, वी कैन नॉट पुट मोर देन 2 इलेक्ट्रॉन इन s, क्या लिखेंगे बच्चों, 1s2 2s2 and 2p1। वेरी गुड, समझा ये? यस सर। कार्बन एटॉमिक नंबर 6 बोलते जाओ, 1s2 2s2 2p2। वेरी गुड। नाइट्रोजन एटॉमिक नंबर 7 पर बोलते जाओ, 1s2 2s2 2p3। वेरी गुड। ऑक्सीजन एटॉमिक नंबर 8, 1s2 2s2 2p4। ओके, 1s2 2p5। वेरी गुड, 2p5। नियॉन एटॉमिक नंबर 10, 1s2 2s2 2p6। ओके, आफ्टर दैट सोडियम, 1s2 2s2 2p6 3s1, and 2p7, because its subshell is already filled. Okay, p has capacity of only 6 electrons, right? Yes.
2P6, very good. 2P6, then 3S1. Very good. So I'm giving some examples you try to solve. I give nickel 28, sulfur 16. Up try karo. Nickel 28, sulfur 16. Sulfur 16. Okay, then calcium 20 and krypton 36. Try karoge aap? Yes. Just try. Take one more Fe 26. Just try. ओके वंस यू कंप्लीट टेल मी आपको कंप्लीट हो गया मुझे बता देना ओके आपको मैं यहाँ पे चाहिए तो एक बार लिख देता हूँ आपके हेल्प के लिए द लोएस्ट एनर्जी ऑर्बिटल इज 1s देन 2s 2p 3s 3p 4s 3d 4b चेक करो 1s 2s 2p 3s 3p 4s 3d 4B, 5S, 6D, right? This is increasing order of the orbitals. Okay, try. You can take help of this. Okay, निकल हो गया यस सर 1s2 बोलता जाइए 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d8 वेरी गुड 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 38 वेरी गुड बराबर सब लोगों ने बराबर किया सल्फर बोलते जाए 1s2 2s2 2p6 3s2 3p4 3s2 3p4 करेक्ट कैल्शियम 1s2 2s2 बोलते जाए 2p6 2, 3P, 6, 4, 2. Very good. Where are you? Yes, sir. Krypton, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3S2. 3D10 बराबर ना काउंट करो कितना हो गया दिस टोटल इज 10 प्लस 2 12 12 प्लस 2 12 प्लस 6 18 20 26 28 30 राइट आफ्टर 3D कम्स व्हाट 4B राइट देखो मैं 4B कितना लिखूं 4B कितना 6 ना बिकॉज़ टोटल इज 36 चेक के करो इज इट 36 चेक करो इज इट 36 यस ओके तो प्लस दिस इज कॉन्फिगरेशन ऑफ व्हाट क्रिप्टॉन ओके एनी डाउट हियर नो सर ओके प्लस फॉर नेक्स्ट ईयर याद रखो अपने ऐसे लिखा है दिस इज करेक्ट पर आपका आपको ऐसा लगता है ना ये भी देखो ये थर्ड चल है राइट और ये कौन सा चल है फोर्थ तो आपको ऐसे लिखना अलाउड है क्या 1s2 Just remember for 12th standard, important है 2s2,
नेक्स्ट आप ऐसा देखोगे 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d8 I'm sorry 3d8 4s2 आप ऐसे लिख ऐसा आप लिख सकते हो पर आपको दिमाग में रखना है कि आपने पहले किसको भरा है 4s2 या 3d को 3d को नहीं पहले आपने 4s को भरा है बाद में 3d को देखो ऊपर देखो दिस इज करेक्ट ऑर्डर आपने पहले किसको भरा है पहले 4s को भरा और बाद में 3d को भरा है बच्चा भरा ना पर ऐसा लिख सकते हो उल्टा लिख सकते हैं तो लिखना अलाउड है पर ये जब आपको डी दिखेगा तो याद रखो आपको यहाँ पे याद रखना है पहले हमने 4s को भरा बाद में डी को भरा है तो ऐसा ऐसा हम लोग क्यों कर रहे हैं बिकॉज हम लोग क्या कर रहे हैं पूरे थर्ड शेल को साथ में रख रहे राइट और बाद में फोर्थ शेल को लिख रहे हैं तो ऐसा लिखना अलाउड है पर आपको दिमाग में एक चीज बहुत केयरफुल रखना है कि पहले हम लोगों ने किसको भरा है इलेक्ट्रॉन किस में भरा है पहले हम लोगों ने 4s में और बाद में 3d में बाद में भरे तो यहाँ पे नीचे लिखते हुए हमने ऐसा उल्टा लिखा है पर याद रखते हैं ऊपर वाला याद रखना है ठीक है ऐसा लिखना अलाउड है क्लास सिमिलर यहाँ पे देखो क्रिप्टॉन में क्या कर सकता है बच्चे लोग मुझे क्रिप्टॉन में बताओ मुझे आई कैन राइट 1s2 2s2 2s2 2p6 3s2 2s2 3p6 3d10 3d10 4s2 4p6 आप इस साल लिखो ही मत ऐसे मत लिखो ये सेकंड वाला दिस इज ओनली फॉर 12th स्टैंडर्ड में आपको ऐसे लिखना है बट डोंट राइट इन 11th स्टैंडर्ड लाइक दिस ठीक है डोंट राइट क्योंकि शायद प्रॉब्लम हो सकता है टीचर आपको रॉन्ग दे सकता है रॉन्ग तो नहीं देना चाहिए पर थोड़ा सा इश्यू हो सकता है तो दिस इज फॉर 12th पर याद रखो ऐसा लिखना अलाउड होता है नीचे वाला अगला एफयू वाला किया आप लोगों ने 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3s 4s2 3d6 चेक करो बराबर है एफयू ठीक है गुड ओके तो द लास्ट प्रिंसिपल इन दिस चैप्टर इज हंट्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी हंट्स रूल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बट सिंपल एट द सेम टाइम हंट्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन ठीक है हंट्स रूल ऑफ मैक्सिमम मल्टीप्लिसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ओके नाउ व्हाट दिस रूल इज अबाउट तो उससे पहले आपको बताता हूं मैं अगर आपके पास पी सबशेल है हाउ मेनी ऑर्बिटल्स टेल मी सिक्स थ्री ऑर्बिटल बच्चा और उसमें सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं मैक्सिमम ठीक है थ्री ऑर्बिटल व्हिच ऑर्बिटल पीएक्स पीवाई एंड पीजेड तो थ्री ऑर्बिटल्स आर देयर इन पी सबशेल PX, PY and PZ, okay? PX, PY and PZ. So tell me, how many electrons you can put maximum in three orbitals? Six. Six, very good. You can put maximum six electrons in P or subshell. Okay. Now D subshell, tell me, how many orbitals are there D subshell? Five. Very good. D subshell has five orbitals. And we put maximum how many electrons in D subshell? Ten. Good. Maximum 10 electrons. Okay, what about F subshell? Seven. F subshell has 7 orbitals, very good. And if we, could get, we can put maximum 14 electrons, right? 1, 4, very good. 14 electrons in F subshell. We can put maximum 14 electrons, right? Yes. If I ask you a question, P subshell can put maximum 6 electrons. So tell me if I fill 3 electrons, 1, 2 and 3. So class tell me, this subshell is? Halfly filled. Half filled, very good. Vendra, how many electrons?
three electrons. Electrons. If there are six electrons, then it is fully filled, right? Yeah, completely filled. The fulfilled is better word. Fulfilled. If there are six electrons, okay. Similarly, D subshell has how many electrons? If there are five electrons, it is half filled, and 10 electrons. Full filled. 10 electrons. Okay. F subshell. Seven half filled. 12 will be half filled. And 14 will be full filled. Okay. So before we start, okay, we start now first hand soul now. Then we'll come back to full filled and half filled. So if I take nitrogen, atomic number 7. Configuration 1s2. 2s2. 2s2 2p 2s3 क्यों नहीं बच्चा बोलो 2s3 क्यों नहीं क्योंकि s की कैपेसिटी 2 ही है ना हां वेरी गुड तो 1s2 2s2 2p 3 ओके s के लिए हम एक ही बॉक्स ड्रा करते राइट s सबशेल हैज ओनली वन ऑर्बिटल एंड p सबशेल हैज ऑर्बिटल्स थ्री ऑर्बिटल्स सो देयर टू इलेक्ट्रॉन्स आर देयर हाउ विल फिल टू इलेक्ट्रॉन्स वन क्लॉकवाइज एंड वन एंटीक्लॉक एंटीक्लॉकवाइज यहाँ पे भी वन क्लॉकवाइज एंटीक्लॉक यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन है बराबर तो इफ आई फिल इट लाइक दिस दिस इज रॉन्ग व्हाई इट इज रॉन्ग आई टेल यू पीएक्स ऑर्बिटल पीवाई ऑर्बिटल एंड पीजेड ऑर्बिटल ऑल हैव इक्वल एनर्जी तीनों का एनर्जी क्या है सेम है बराबर तो व्हेन यू टॉक अबाउट 1s से ज्यादा एनर्जी 2s का है और 2s से ज्यादा एनर्जी किसका है 2p का राइट Yes. तो जब हम लोग पहले 1s पूरा नहीं भरते हम लोग 2p नहीं भर सकते जब 2p पूरा नहीं भरते तब तो हम लोग 2p 3p 2 जब से हम लोग 2s पूरा नहीं भरते तब 2p नहीं भर सकते पर जब हम लोग 2p भरना शुरू करेंगे तो px py pz तीनों का एनर्जी सेम है तो हम लोग क्या करना पड़ेगा पहले तो हर एक ऑर्बिटल को कैसे भरना पड़ेगा सिंगल इलेक्ट्रॉन से लाइक दिस उसके पहले हम लोग पेयरिंग नहीं कर सकते आर यू क्लियर यस ओके लेट अस टॉक अबाउट कार्बन एटॉमिक नंबर 6 जब तक आप 1s को पूरा नहीं भरते आप 2s को नहीं भर सकते और जब तक 2s को पूरा नहीं भरते आप 2p को नहीं भर सकते तो 1s को 2 से भरा सिर्फ 2 का कैपेसिटी इसलिए 2 से भरा 1s को अगेन 2s का कैपेसिटी भी 2 इलेक्ट्रॉन का उसको लिए पूरा भरा उसको हमने 2 इलेक्ट्रॉन से प्लस p सबशेल में 3 ऑर्बिटल राइट Yes, sir. px py and pz और तीनों का एनर्जी क्या है इक्वल है तो आप अगर ऐसे भरोगे राइट है रॉन्ग है रॉन्ग है क्योंकि इक्वल एनर्जी ऑर्बिटल है तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन को कैसे भरना पड़ेगा आपको px and py सिंगल ओके नाउ लेट अस टेक एग्जांपल ऑफ ऑक्सीजन एटॉमिक नंबर 8 1s2, 2s2, 2p4. तो लास्ट पहले 1s को पूरा भरेंगे. Which rule? अबाव principle, right? Yes. क्या होता है principle? सबसे पहले lowest energy orbital को सबसे पहले भरना है. बाद में 2s को भरेंगे. क्योंकि 1s से 2s का नहीं जाता है, उसको पूरा भरना है, right? पूरा भर दिया. बाद में 2p को भरना है. तो this is correct or incorrect? Incorrect. क्या रे प्रॉब्लम है? We have three orbitals of same energy, right? Yes, sir. And तो उनको हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा? We have to fill the electrons singly, right? एक-एक इलेक्ट्रॉन पहले भरना पड़ेगा. बाद में pairing करेंगे. तो हम लोग कैसे भरेंगे इलेक्ट्रॉन को? तो पहले इलेक्ट्रॉन सिंगल जाएगा. Next इलेक्ट्रॉन सिंगल जाएगा. Next इलेक्ट्रॉन सिंगल जाएगा. बाद में चौथा इलेक्ट्रॉन पेयर होगा, right? Yes. अभी ये करेक्ट है. So this rule is called as a above principle क्या होता है ये आपका ऊपर above principle था ये वाला जो order है ना increasing order
ऑर्बिटल्स ऑलवेज फिल्ड विद इलेक्ट्रॉन्स इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एनर्जी. देखो मैंने लिखा भी रहेगा प्रिंसिपल की तरफ, क्या नहीं लिखा प्रिंसिपल, प्रिंसिपल लिखा था हम लोगों ने. हाँ देखो इन ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग एनर्जी मतलब क्या है, सबसे पहले आपको 1s भरना पड़ेगा, जब तक वो पूरा नहीं भरता 2s नहीं भर सकते राइट. जब तक 2s पूरा नहीं भरता तक 2p नहीं भर सकते. पता 2p में क्या तीन ऑर्बिटल है, कौन सा px py pz. तो p पे अगर p में तीन तीन ऑर्बिटल तो प्लस, तो तीनों का हम लोग कैसे भरेंगे, तो जब तक उनको हम लोग क्या नहीं भरते ऑर्बिटल को सिंगल नहीं भरते तब तक हम लोग उनको पेयर नहीं करेंगे राइट. यस हां, तो यहां पे p सबस्टिट्यूट के तीन ऑर्बिटल का बात हो रहा है मतलब, तो लाइक दैट. तो हंट्स रूल हमें क्या बताता है, देखो मैं लिखता हूं प्रिंसिपल हंट्स रूल स्टेटमेंट. Pairing of electron in the orbitals belonging to same subshell. तो हम यहाँ पे कौन से subshell की बात कर रहे हैं, p subshell right, 2p yeah. But in same subshell does not occur unless each orbital belonging to that subshell orbital belong to that subshell has got bolo kitna electron has got one electron barabar each plus p subshell mein px hai py hai pz hai. To jab tak har ek orbital ko ek electron nahi milta tab tak kya nahi hoga bolo, pairing nahi hoga, pairing nahi hoga. Ye samjha aapko rule. सेम सबसे में पेयरिंग तभी होता है जब हर एक ऑर्बिटल को सबसे में क्या मिलता है, एक सिंगल इलेक्ट्रॉन मिलता है, उससे पहले पेयरिंग अलाउड नहीं है. दिस रूल इज कॉल्ड एज़ द हंट्स रूल. तो क्लास एक क्वेश्चन बहुत कॉमन है, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग वॉयलेट, वॉयलेट मतलब क्या, उसको क्या नहीं कर रहा, फॉलो नहीं कर रहा हंट्स रूल या फिर पॉलिस हंट्स रूल या फिर अबव प्रिंसिपल. तो क्लास एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं, 1s2 2s2 2p 6 3s1 3p 4. क्लास यहाँ पे कौन सा रूल काम नहीं कर रहा, कौन सा रूल यहाँ पे वॉलिड हो गया, कौन सा रूल यहाँ पे रॉन्ग है, अबव प्रिंसिपल या हंट्स रूल? हंट्स रूल नहीं बच्चे लोग, यहाँ पे अबव प्रिंसिपल रॉन्ग हो गया. कैसे बताओ मुझे, सबसे कम एनर्जी ऑर्बिटल कौन सा, 1s राइट. तो उसके बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाएंगे, 2s में, उसके बाद कहाँ पे जाएंगे, 2p में, उसके बाद कहाँ पे जाएंगे, 3s में. देखो आपने 3s को पूरा भरने से पहले ही आपने 4p को 3p को भर दिया, अलाउड है या नहीं है? नहीं अलाउड है. पहले 3s में कितने इलेक्ट्रॉन भरने चाहते आपको, 2, बाद में 3p को भरना चाहिए राइट. दिस रूल इज कॉल्ड एज व्हिच रूल, अबव प्रिंसिपल राइट. नहीं समझा, तो प्रिंसिपल हिसाब से पहले आप 3s को भरो बाद में 3p को भरो. तो यहाँ पे राइट क्या होता, 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 3p3 ये करेक्ट होता राइट, और ये रॉन्ग होगा. तो यहाँ पे कौन सा रूल का प्रॉब्लम हुआ है, अबव प्रिंसिपल राइट. 1s2 2s2 2p6 3s2 3p 4 यहाँ पे कौन सा प्रिंसिपल रॉन्ग है,
हंस रूल क्या रॉन्ग है? आपके पास सेम सबशेल में ये सेम सबशेल है बराबर, पी सबशेल है ना, उसमें तीन ऑर्बिटल, कौन सा? पी एक्स, पी वाई एंड पी जेड। पी वाई एंड पी जेड, तो हमें सबसे पहले क्या करना था? एनर्जी इक्वल, पहले उनको सिंगली ऑक्यूपाई करना था इलेक्ट्रॉन का, बराबर है? यस। तो चार इलेक्ट्रॉन थे, तो 1 2 3 सिंगली ऑक्यूपाई करना, चौथा बचा तो बाद में पेयरिंग करना था, बराबर ना? तो अब ये करेक्ट हो गया, कौन सा? हंस रूल। आर यू क्लियर विद दिस? यस यस सर। तो उसके बाद अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन ऑफ कॉपर एंड क्रोमियम। तो क्रोमियम की बात करते हैं, तो आप कॉन्फिगरेशन लिखो क्रोमियम का, एटॉमिक नंबर 24 आप लिखो पहले, मैं बताता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है, आपको बताता हूँ। पहले लिख लो कॉन्फिगरेशन क्रोमियम का और मुझे बता भी दो, हो जाएगा। तो वन एस टू बराबर है, 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d4 बराबर है चलो, गुड। तो क्लास यहाँ पे एक चीज बहुत केयरफुल सुना, मैं आपको इसका लॉजिक बताऊँ, थोड़ा लेंदी है पर सुनो। प्लस फर्स्ट शेल एंड सेकेंड शेल में बहुत बड़ा गैप होता है, इलेक्ट्रॉन फर्स्ट शेल सेकेंड शेल में इतना जल्दी जंप नहीं कर सकता, राइट? सेकेंड थर्ड में गैप थोड़ा कम हो जाता है, सेकेंड थर्ड कंपेरेटिवली पास है, एंड थर्ड एंड फोर्थ शेल तो क्या बोलो बहुत ज्यादा पास है, राइट? एवरीवन, तो क्लास इलेक्ट्रॉन को थर्ड से फोर्थ शेल में जंप करना इजी है डिफिकल्ट है? इजी है, तो थर्ड शेल से फोर्थ शेल में इलेक्ट्रॉन हमेशा इजीली जंप कर सकते हैं, इजीली। ओके, ये पहला पॉइंट है, तो इलेक्ट्रॉन थर्ड से फोर्थ में या फोर्थ से थर्ड में इजीली क्या कर सकता है? जंप कर सकता। ओके, पहला पॉइंट ये हो गया। क्लास में बताओ यहाँ पे डी में कितने इलेक्ट्रॉन है? 4 है, तो डी फुल फिल्ड है हाफ फिल्ड है? डी यहाँ पे फुल फिल्ड है या हाफ फिल्ड है? हाफ फिल्ड के लिए 5 इलेक्ट्रॉन्स चाहिए ना, और फुल फिल्ड के लिए कितने चाहिए? 10। तो दोनों भी नहीं है ना? नहीं है। चलो, उसके लिए एक वर्ड होता है केमिस्ट्री में, पार्शियली फिल्ड, क्या होता है इसको? पार्शियली फिल्ड। तो क्लास यहाँ पे डी कैसा है? पार्शियली फिल्ड। और एस कैसे बताओ मुझे बच्चों लोग? एस यहाँ पे फुल फिल्ड है, फुल फिल्ड है, तो एस फुल फिल्ड है और डी पार्शियली फिल्ड है, तो डेफिनेटली एस फुल फिल्ड है, तो एस स्टेबल है बराबर, बहुत ज्यादा। रूल क्या होता है? फुल फिल्ड एंड हाफ फिल्ड इज वेरी वेरी स्टेबल एज कम्पेयर टू पार्शियली फिल्ड। और यहाँ पे डी में कितने इलेक्ट्रॉन? सिर्फ 4 है, 1 2 3 4। क्लास हम लोग कौन सा प्रिंसिपल यूज कर रहे हैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉन भरते वक्त? हंस रूल। वेरी गुड, हंस रूल। तो क्लास एक क्वेश्चन है, अगर हम एक इलेक्ट्रॉन एस से डी में प्रमोट करें, राइट, पहली बात जाएगा नहीं जाएगा? जाएगा। क्यों? बहुत नजदीक है ऑर्बिट्स। वेरी गुड, ऑर्बिट से अच्छा आपने बहुत अच्छा बात किया, पर थोड़ा सा ऑर्बिट से अच्छा बोलो शेल, थर्ड शेल एंड फोर्थ शेल एक दूसरे के बहुत क्लोज है, राइट? तो इलेक्ट्रॉन को जंप करने में बिल्कुल मुश्किल नहीं है, ये सबसे पहला पॉइंट समझा आपको। दूसरी बात, इलेक्ट्रॉन जंप करेगा ही क्यों? तो ऐसा करने से क्या होगा? एस होगा आपका हाफ फील्ड और डी भी क्या होगा आपका? हाफ फील्ड। तो डी कहाँ पे ज्यादा स्टेबल होता है, फुल फील्ड में हाफ फील्ड में? हाफ फील्ड। फुल फील्ड में हाफ फील्ड में एज कम्पेयर टू पार्शियली फील्ड, राइट? तो डी यहाँ पे पहले डी फोर था विच वॉज पार्शियली फील्ड, पर एक इलेक्ट्रॉन जब आ गया तो डी क्या हो गया? हाफ फील्ड। तो डज इट बिकम मोर स्टेबल? Yes. Yes. देखो, क्रोमियम का कॉन्फिगरेशन लिखते हो बहुत केयरफुल रहना, वी नेवर राइट 4s2 3d4, वी राइट दिस इज आपका एक्सपेक्टेड कॉन्फिगरेशन क्या क्रोमियम का? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s1 and 3d5। ओके, हां, तो एक्सपेक्टेड आपका ये होता है 3 4s1, आप एक्सपेक्ट करते हो 4s1 and 3d5। आई एम सॉरी, हम एक्सपेक्ट करते हैं 4s2 and 3d4, ये एक्सपेक्टेड है, राइट? ऐसा होना चाहिए था अकॉर्डिंग टू विच प्रिंसिपल, हंस रूल, ऐसा होना चाहिए था बराबर 4s2 3d4। बट क्लास ऑब्जर्व कॉन्फिगरेशन ऐसा ऑब्जर्व जो एक्चुअल दिखता है वो, तो क्रोमियम का ऑब्जर्व कॉन्फिगरेशन है
बस कैसा है क्रोमियम का ऑब्जर्व कॉन्फ़िगरेशन एनीबॉडी? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 या एक इलेक्ट्रॉन 4s1 4d5 इलेक्ट्रॉन 4s3d में जंप करता राइट? यस तो क्या होता है 4s1 3d 5 प्लस नेक्स्ट ईयर आपको चैप्टर है डी एंड ए ब्लॉक एलिमेंट, यहां पे आपको क्वेश्चन वापस आएगा और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, याद रखो ये। तो क्रोमियम के बारे में बहुत केयरफुल रहना आपको। क्रोमियम इज नॉट 4s2 3d4 बट इट इज 4s1 3d5। ओके क्लास, एक इलेमेंट और है ऐसा अपने पीरियड टेबल में जहां पे एक्सेप्शन आता है, कॉपर एटॉमिक नंबर 29। तो प्लस कॉपर देखोगे तो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d9 This is expected, right? 3d9 coming out 29. This is expected configuration. तो observed में क्या हो जाता है कि अगर एक इलेक्ट्रॉन 4s 3d में जंप करे राइट, तो 4s क्या हो जाएगा? 4s इलेक्ट्रॉन 4s से 3d में जंप करेगा आपका 3d कितना हो जाएगा अभी बच्चों लोग? 3d 10 बट 10 में क्या हो गया, ये फुल फील्ड हो गया राइट एंड बिकम वेरी वेरी स्टेबल। पार्शियल फील्ड से तो फुल, पार्शियली फील्ड से क्या बहुत स्टेबल हो गया और स्टेबल हो जाएगा राइट। तो कॉपर का ऑब्जर्व कॉन्फिगरेशन कैसा है याद रखो, बहुत बार लगेगा 1s2 2s2 2p6 3s2 कॉपर। ठीक है, एनी डाउट हियर? तो एनोमलस कॉन्फिगरेशन क्रोमियम या फिर कॉपर, तो वो तो एक बार अच्छे से देख लेना सर। बट ऐसा क्वेश्चन आएगा तो वो आपने दो रीजन बोला वो लिखना पड़ेगा राइट? हां वही लिखना पड़ेगा। सी व्हाट हैपेंस, ओके इफ बिटवीन 4s एंड 3d द एनर्जी गैप इज वेरी वेरी स्मॉल, सो वन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम 4s सबशेल टू 3d सबशेल एंड अगर क्रोमियम देखेंगे तो हम बोलेंगे एंड बिकम एंड 3d सबशेल बिकम हाफ फील्ड एंड मोर स्टेबल। बराबर वही क्वेश्चन कॉपर के लिए पूछा था, आप लिखोगे द गैप बिटवीन 4s सबशेल एंड 3d सबशेल इज वेरी वेरी स्मॉल, सो वन इलेक्ट्रॉन जंप फ्रॉम 4s सबशेल टू 3d सबशेल एंड मेक इट कंप्लीटली फील्ड एंड वेरी वेरी स्टेबल, दैट्स इट। इतना ही आंसर है, समझा? यस सर। गुड, आपका एमसीक्यू क्या था, आपने कुछ पूछा था मुझे एमसीक्यू? will be closest to its molar mass. Okay, closest to its molar mass. Okay. Okay. Molar mass of Fe दिया तो वहाँ पे question में molar mass of Fe दिया आपको?
ओके तो 4.6% एफई बाय मास बार आ रहा है. तो इफ आई टेक 100 ग्राम ऑफ दैट कंपाउंड राइट ऑफ हीमोग्लोबिन राइट हीमोग्लोबिन इफ आई टेक 100 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन टेल मी दैट विल कंटेन हाउ मेनी ग्राम्स ऑफ एफई 100 ग्राम हीमोग्लोबिन लेता हूं मैं तो उसमें कितना ग्राम एफई होगा बस 4.6% में मास दिखा ना. अगर मैं बताओ मेरे पास एक गोल्ड का 0.6/100 नहीं सिंपल मेरे पास एक गोल्ड का एक प्लेट है जिसमें 98% गोल्ड है मतलब अगर मैं 100 ग्राम का अगर वो फॉल लेता अगर वो 100 ग्राम का वो डिस्क लेता हो तो उसमें 98 ग्राम गोल्ड होगा राइट एंड 2 ग्राम क्या होगा अदर मेटल होगा हाँ या ना. हाँ सर. तो अगर हीमोग्लोबिन 4.6% एफी बाय मास है तो उस हीमोग्लोबिन में अगर मैं 100 ग्राम हीमोग्लोबिन कंपाउंड लेता हूं तो उसमें एफी कितना होगा 0.6 ग्राम ऑफ आयन. ये समझा आपको या नहीं समझा. यस सर समझा. ओके अभी आपके हीमोग्लोबिन में सिर्फ एक आयन का मॉलिक्यूल राइट उन्होंने ऐसा बोला सिंगल एफी बरा ना. सिंगल है अगर सिंगल है तो मतलब उसमें उसमें इसका मास कितना होना चाहिए आयन का 56. तो उसके लिए आपके पास कितना हीमोग्लोबिन होना चाहिए. आई होप यू अंडरस्टैंड मैं किसी और तरीके से बताता हूँ आपको मैं समझा सर. तो x इज इक्वल टू 100 हम लोग आंसर भी चेक करते हैं आपको करेक्ट है नहीं 56/4.6 तो 5600 डिवाइडेड बाय 4.6 करो कैलकुलेटर से मैं भी करता हूँ. yes. 5600 डिवाइडेड बाय 4.6 आपका आंसर होना चाहिए 1217.3 ऐसा ऑप्शन है सर. बी ऑप्शन है 1200 मोल इनवर्स 1200. हाँ ए और ए है 1000 सी है 1400 डी है 1600 क्लोजेस्ट बी लग रहा है. 1217 4.6 ही था ना एफी. हाँ 4.6% है. ठीक है मैं एफी का अगर मोलर मास 57 लेता हूँ क्योंकि 57 का भी तो उनका 57 तो नहीं गया 100 × 57 / 4.6 नहीं यही आंसर है 100% आपका. तो इसका सबसे क्लोजेस्ट कौन सा है आपका आंसर होगा 1200 लग रहा है. 1200 हाँ तो 1200 बराबर आंसर आपका approximately. ओके सर एक और है सर. हाँ बोलो ना. कैलकुलेट द नंबर ऑफ Cl माइनस एंड Ca प्लस टू आयंस इन 222 ग्राम एनहाइड्रोस CaCl2. Cl माइनस एंड Ca प्लस टू. Ca प्लस टू इन कितना इन 222 ग्राम ऑफ एनहाइड्रोस CaCl2. होगा 110 बराबर ग्राम पर मोल. ये समझा. यस सर. अगर मैं 110 ग्राम का CaCl2 लेता हूं इफ आई टेक 10 तो उसमें क्लोरीन कितना है बताओ मुझे 70 ग्राम. चेक करो देखो उसमें कैल्शियम कितना है. चलो मैं पहले कैल्शियम कैल्शियम कितना बोलो 110 ग्राम अगर आपका CaCl2 तो उसमें कैल्शियम कितना ग्राम है 40 ग्राम बराबर है. यस
तो आपके पास कितना 222 है ना? हाँ। देखो 222 ग्राम ऑफ कैल्शियम क्लोराइड व्हेन कंटेन हाउ मेनी ग्राम्स ऑफ कैल्शियम राइट। अगर देखो उन्होंने कैल्शियम पूछा तो इलेक्ट्रॉन का मास ना के बराबर होता तो कैल्शियम और Ca+2 का मास तो सेम ही रहेगा ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मास निग्लिजिबल होता है, इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद मास में ज्यादा फर्क नहीं आता, ऐड करने के बाद भी नहीं आता ठीक है, याद रखो ये। तो अगर किसी टाइम पर पॉजिटिव निगेटिव चार्ज आता है तो उसका मास चेंज नहीं होता ठीक है अप्रोक्सीमेटली। तो इफ यू डू इट बोलो कितना मास होगा कैल्शियम का, x is equal to 40 into 222 upon 110, ये कैंसिल ये कैंसिल 11, ये करो कितना आता देखो 222 into 4 divided by 11 80.72 आपको मिलेगा किस पास कैल्शियम का। अभी क्लोरीन का कैसे फाइंड करेंगे 110 ग्राम CaCl2 यूज़ हाउ मेनी ग्राम क्लोरीन 70 ग्राम देखो 222 ना 22 ग्राम ऑफ Cl2 इक्वल्स टू x इफ यू डू द कैलकुलेशन 222 इनटू 70 अपॉन 141.2। आपके आंसर में ऐसे कुछ है ऑप्शंस? यस सर, इसमें तो अलग ही दिया 2n आयंस पहला ऑप्शन Ca+2 4n आयंस ऑफ Cl- एंड बी है 2n आयंस ऑफ Cl- एंड 4n आयंस ऑफ Ca+2 एंड ऑप्शन नंबर सी 1n आयंस ऑफ Ca+2 एंड n कैपिटल है हाँ n कैपिटल है एंड 1 आयंस ऑफ Cl- एंड d एंड नन ऑफ दिस ठीक है वो भी करेंगे। तो 40 ग्राम ऑफ कैल्शियम मतलब 1 मोल बराबर है यस वो भी करते हैं 1 मोल 220 विल बी हाउ मेनी मोल्स 6 मोल राइट। तो लेट अस फाइंड द नंबर ऑफ मोल्स x is equal to 222 बराबर ना अपॉन 110 कितना बचा 222 अपॉन 110 2.01 मतलब अप्रोक्सीमेट 2 राइट यस अप्रोक्सीमेट 2 मोल्स ऑफ कैल्शियम 2 मोल्स ऑफ कैल्शियम मतलब 2 into Avogadro number of calcium ions right yes because if you multiply Avogadro number by number of moles you get number बराबर number of ions ये समझा हाँ सर okay अभी chlorine कितना 100 ग्राम कितना 70 ग्राम chlorine right yes 100 ग्राम chlorine में कितना मोल होता है 2 मोल ना yes ये समझा आपको हाँ सर chlorine का 2 है 2 मोल बराबर है यस कैसे आया देखो CaCl2 में कितने क्लोरीन के मोल्स है 2 मोल है क्लोरीन के हां सर हां विल बी x मोल ऑफ क्लोरीन राइट तो 222 इनटू 2 तो ये आंसर आपका एप्रोक्सीमेटली 4 आ जाएगा राइट लॉजिकली नहीं समझा समझा 4 मोल मतलब कितने आंसर होंगे 4 इनटू Avogadro नंबर राइट तो आपका आंसर होना चाहिए 2n ऑफ कैल्शियम एंड 4n ऑफ क्लोरीन ऐसा ऑप्शन है यस सर है हां ये आपका आंसर है समझा कैसे किया हां सर समझा और कोई क्वेश्चन है तो Avogadro नंबर इनटू करके क्या मिलता है आपको नंबर ऑफ आयंस मिलता है देखो आपको ये मुझे तो आपको मालूम है 1 डजन कितना होता है
12। वैसे वन मोल कितना होता है? एवोगाड्रो नंबर। तो अगर आपके पास वन मोल है, आपके पास एवोगाड्रो नंबर ऑफ आयंस, राइट? तो टू मोल मतलब कितने होंगे? टू इंटू एवोगाड्रो नंबर, समझा? Yes, yes. मैं जब नंबर फाइंड करना था, नंबर फाइंड करना था, एवोगाड्रो नंबर यूज करते। बराबर, वेरी गुड। ओके, तो आपको डाउट्स नहीं होगा तो हम रुकते हैं अभी। यस ओके, थैंक यू। थैंक यू सर।